ये पाव भाजी बन रही है। कैसे बनाया आपने? पाव को भाजी को उबाली हूँ, पकाई हूँ, मसाला डाली हूँ। हाँ, वैसे ही बनाई हूँ मिक्स करके। इसमें शिमला मिर्च, पत्ता गोभी सारे कुछ डाला हुआ है, बीट डाला हुआ है, गाजर डाला हुआ है, मटर डाला हुआ है। ओके, अगर आपको फुल वीडियो देखना है गाइस तो प्लीज़ हमें बताइए कमेंट्स में। फुल वीडियो की रेसिपी जल्दी फिर हम शेयर करेंगे।